तुम्हारी वीडियो में साउंड इफेक्ट मिसिंग है, सबसे पहले ये वेबसाइट चेक करो। यहाँ से एक एक करके भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन एक एक करके डाउनलोड करने में बहुत इरिटेट हो जाते हो तो टेंशन नहीं लो, 2 क्लिक में सारे साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करना सिखाता हूँ। सबसे पहले इस स्क्रिप्ट को VX कोड में पेस्ट कर दो, रन कर दो और बस 2 क्लिक में हो गए सारे क्लिप्स डाउनलोड। वेबसाइट का लिंक स्क्रिप्ट में ऑलरेडी मौजूद है और वेबसाइट का लिंक पिन कमेंट में भी है। डिटेल्स वीडियो के लिए कमेंट कर दो, नेक्स्ट वीडियो इसी पे होगी। सब्सक्राइब कर लो ऑटोमेट विद शाहरुख को ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए।